हाँ, ब्रीद इन, हाँ, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट। हाँ, फिर से एक लंबा सांस लीजिए, छोड़िए बाहर। एक लंबा सांस लेंगी, छोड़ेंगी बाहर। गुस्सा आ रहा है? आगे आ जाओ थोड़ा सा। ये पाँव सीधा, इसको मोड़ेंगे, ये पाँव सीधा। हम यहाँ पर 2 बार काम करेंगे। सबसे पहले फॉर PI एंड फॉर EX लेग्स। आप ठीक है? इसको मोड़ें, ये पाँव सीधा, इसको रख दें ऐसे, ठीक है? फाइन। यहाँ पे पेन आता है, रिलैक्स। रिलैक्स छोड़ें, रिलैक्स छोड़ें, रिलैक्स। सांस छोड़ें, छोड़ें, मत डरें। एक बार आप आगे झुक के पैर छुओ। हाँ ऐसे पेन हो रहा है। हाँ, वापस आओ भाई, वापस आए। अब वापस जाएं, छुए। देखो अब इतना ऊपर नहीं जा रहा है, बट जा रहा है। आपको यहाँ दर्द आता है? नहीं यार, नहीं है। आपको यहाँ दर्द आता है? नहीं नहीं यहाँ दर्द आता है? नहीं, कुछ नहीं है। यहाँ दर्द आता है? हाँ यहाँ हो रहा है। यहाँ पे आता है कभी कभी? हाँ कभी कभी। देखो इनका ये सैक्रल एरिया है, सैक्रम में पेन है, और इनको यहाँ पे इस जगह आता है ना? हाँ। आपको इस जगह नहीं आता? इस जगह नहीं हो रहा। ऐसे? हाँ, गुड, ठीक है। अब वो वाला पैर उठाएं। सी, ये वाला पैर ऊपर नहीं आ रहा। सीधा लेटें, सीधा सीधा। यहाँ पे जो दर्द आ रहा था पीछे, वो नहीं अभी तो नहीं है? नहीं। पक्की बात? चलिए, थैंक यू मैम।